Okay, dear student, our next topic is event diagram. The most important topic in mathematics, event diagram. Why it is called event diagram? Because the basic concept of what is event diagram? Event diagram may be defined as the pictorial or logical representation. The pictorial and logical representations of set is called Venn diagram. And in Venn diagram, we have to represent the sets, pictorials. Why it is called Venn diagram? Because the basic concept of Venn diagram was presented by English mathematicians and philosopher John Wynne. Venn diagram is called Venn because the basic concept of this diagram was presented by English mathematicians and philosopher John Wynne. What is the function of Venn diagram? The main and basic function of the Venn diagram is to represent the sets pictorially and logically. Now, for Venn diagram, we need sets, any two sets or more, or three, suppose A is equal to 1, 2, 3 and B is equal to 3, 4, 5. These are two sets. We have to discuss the Venn diagram with the help of these two sets. Venn diagrams discuss all operations on sets. Any A union B, through Venn diagram you can represent A union B, through Venn diagram you can represent A intersection B, through Venn diagram you can represent A union B union C, through Venn diagram you can represent A intersection B intersection C, through Venn diagram you can represent all the operations on set, any union and intersection, complement, onset and properties of sets. Next, differences of set. These are called operation on sets. Through Venn diagram you can discuss, you can solve, you can represent all the operation on set. So our first operation is union and intersection. Humne A union B ko Venn diagram ke zariye represent karna hai. So Venn diagram needs the three things. So first of all, find the A union B, place the set of A, that is 1, 2, 3 and union B 3, 4, 5. So A union B is equal to, as we have discussed earlier, that in union we have to combine the sets. So yahan pe isko combine kare, but yahan pe 3 jo hai common element hai, repeated hai. So hum isko do bar nahi likh sakte. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Agar aap isko yun likhenge, so 1, 2, 3, 3, 3, 4,
and 5. Now see, 3 jo hai repeat ho gaya. According to the definitions I have discussed earlier, that the set must be distinct, means different element different होने चाहिए, sets के element भी repetition नहीं होनी चाहिए, so लिहाजा इसको हम बीच से हटा देंगे. 3 यहाँ पे common है, so ये repeat नहीं होना चाहिए. This is the A union B. अब हमने क्या करना है, इसको Venn diagram के through represent करना है. एक most important बात ये है, आपने देखना है कि हमारे पास two main sets होते हैं, जिसको हम कहते हैं disjoint set and overlapping set. Disjoint sets and overlapping sets. Try to understand. These two things are necessary for Venn diagram. तो ये भी आप साथ साथ इसमें सीखने की कोशिश करें कि what is difference between disjoint set and overlapping sets. If A is equal to 1, 2, 3 and B is equal to 4, 5, 6. Similarly, again A is equal to 1, 2, 3 and B is equal to 3, 4, 5. So, we have to consider these two examples. A is equal to 1, 2, 3. B is equal to 2, 5, 6. So, अगर हम यहाँ पे देखें, A और B में कोई भी elements common नहीं है, A और B में कोई भी elements common नहीं है, यहाँ पे A और B में 3 commons हैं, so disjoint sets is the sets. If two or more sets are said to be disjoint, if they have no common elements, two or more, दो या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं. Two or more sets are said to be disjoint. This means के there is no overlap नहीं होगे. This means के opposite है उसका. So disjoint, two or more sets are said to be disjoint if they have no element is common. Yeah, if there is no element common. Overlapping sets. अगर यहाँ पे हम देखें, 3 common है. So two or more sets are said to be overlapping if at least one element is common. So in this example 3 is common, so A and B are said to be overlapping set, but here no element is common, so these two sets are said to be disjoint. The most important thing between disjoint and overlapping is, in disjoint sets no element should be common, but in overlapping sets one element at least must be common. So two or more sets may be disjoint if they have no common elements. Now come to the point. So far disjoint sets, Venn diagram, for Venn diagram if the sets is disjoint, this is rectangle. Rectangle represent universal set. Circle, circle represent the set. If there is one set, so एक circle, अगर दो sets हैं, so दो circles. यहाँ पे देखें, the both circle doesn't overlap each other. So in case of overlapping sets, आपके circle overlap नहीं होंगे. ये तब होगा, ऐसा तब होगा जब आपका sets, दोनों sets overlapping हो. अगर आपका यहाँ पे ऐसा सॉरी तब होगा जब दोनों सेट्स आपके डिसजॉइंट हो, लेकिन अगर ओवरलैपिंग है, इट मींस के सर्कल जो है ओवरलैप करेंगे, एक दूसरे के इंटरसेक्ट करेंगे, इट मींस के देयर इज समथिंग, सम एलिमेंट्स कॉमन. सो दिस इज द कॉमन स्पेस ऑफ द बोथ सर्कल, दैट्स व्हाई बोथ सर्कल ओवरलैप ईच अदर. Okay, dear student, now we have to represent A union B and A intersection B through Venn diagram. करना क्या है? पहले पहले आपने क्या करना है? First of all, आप क्या करें? A union B को solve करें. First of all, solve A union B.
ए यूनियन बी, ए की जगह ए का सेट प्लेस करें, 1 2 3 यूनियन का साइन, बी की जगह बी का सेट प्लेस करें, 3 4 5 ए यूनियन बी को अगर हम ले लें तो 1 2 3 4 एंड 5। मेन चीज इसमें यह है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपने ये देखना है कि ये दोनों सेट्स जो गिवन है ये ओवरलैपिंग है या डिसजॉइंट है। ये दोनों सेट्स S3 इज कॉमन इन बोथ सेट्स और दीस टू सेट्स आर कॉल्ड ओवरलैपिंग सेट्स। इफ देयर इज नो एलिमेंट इज कॉमन इन टू आर मोर सेट्स सो दोस सेट्स आर सेड टू बी डिसजॉइंट सेट। S3 इज कॉमन इन दीस टू सेट्स सो दीस टू सेट्स आर कॉल्ड ओवरलैपिंग सेट्स। अब हमने ए यूनियन बी सॉल्व कर लिए तो अब हमने इसको क्या करना है, वेन डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट करना है। आप पहले क्या करें, रेक्टेंगल बना दें, रेक्टेंगल रिप्रेजेंट यूनिवर्सल सेट, रेक्टेंगल रिप्रेजेंट यूनिवर्सल सेट। व्हाट इज यूनिवर्सल सेट्स, अ सेट दैट कंटेन्स all the sets in given context is called universal set, a set that contains all the sets in given context is called universal set। agar hum kahe ये ए यूनियन बी जो है 1 2 3 4 5 इसमें ये सेट ए बी अवेलेबल है, सेट बी भी अवेलेबल है, तो हम इसके थ्रू इसको हम यूनिवर्सल सेट्स कह सकते हैं क्योंकि इसमें ए का सेट्स भी अवेलेबल है, बी का सेट्स भी अवेलेबल है। ये सर्कल स्क्वायर रेक्टेंगल जो है ये रेक्टेंगल होना चाहिए, स्क्वायर नहीं होना चाहिए। आप ये रिप्रेजेंट करता है यूनिवर्सल सेट्स को। नेक्स्ट हमारे पास सर्कल्स जो होते हैं, सर्कल्स रिप्रेजेंट करते हैं डिफरेंट सेट्स को। अगर आपके पास दो सेट्स हैं तो दो सर्कल्स इसके बीच में ड्रॉप करें, अगर तीन सेट्स हैं तो तीन सेट्स उसके सर्कल्स उसके बीच में ड्रॉप करें। लेकिन देखना आपने यह है कि ये दोनों सेट्स या तीन सेट्स क्या है, ओवरलैपिंग है या डिसजॉइंट है। अगर ओवरलैपिंग है लाइक दिस सिचुएशन, 3 कॉमन है क्योंकि ये दोनों ओवरलैपिंग है, तो आप क्या करें, दोनों सर्कल्स एक दूसरे के ओवरलैप इस तरह हो जाएंगे। आपने ये देखना है कि दोनों सर्कल सेम साइज के हों, सेम साइज के हों। यहाँ पे आप क्या करें, यू का साइन प्लेस करें, इसको आप ए कंसीडर करें, इसको आप बी कंसीडर करें, इसको भी आप बी कंसीडर कर सकते हैं, इसको भी आप ए कंसीडर कर सकते हैं। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, वेन डायग्राम में दो चीजें हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लॉटिंग एलिमेंट्स, कि आपने एलिमेंट्स को कैसे उसके अंदर पुट करना है, आपने कैसे एलिमेंट्स को उसके अंदर प्लेस करना है, फिर उसमें मोस्ट जो है शेडिंग एरिया। द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज शेडिंग एरिया, शेडिंग एरिया कौन सा एरिया आपने शेड करना है। सो दीज टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द वेन डायग्राम, प्लॉटिंग एलिमेंट्स, हाउ टू एलिमेंट्स should be plotted in the circles, and the second one ke which area should be shaded। ab aapne dekhna hai ke 3 is common in the both sets, so as this is the common space in the both sets, so yahan pe aap kya kare, common elements ko yahan pe place kar de। as I have placed 3 in the common space because this is the common space of set A and set B। now A mein a 3 ke ilawa 1 2 elements hai, so yahan pe 1 2 elements likh de। B mein 3 ke ilawa kaun se elements hai, 4 5, to yahan pe 4 5 aapne place kar liye। ab there should be no comma, comma elements ke beech mein nahi hona chahiye। ab humne
एक बार प्लॉटिंग तो एलिमेंट्स की तो प्लॉटिंग हो गई, अब हमने करना क्या है, शेड करना है. विच वन एरिया शुड बी शेड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द वेन डायग्राम. अक्सर स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन होती है कि अब हमने क्या करना है, किस एरिया को शेड करना है, किस एरिया को शेड नहीं करना है. ये करना है कि आपने इन वेन डायग्राम, वन थिंग कीप इन योर माइंड, यू विल बी ऑलवेज शेड द रिजल्ट. You will always save the result. जो आपका result है, जो आपका net result है, जो आपका solution है, जो आपका last वाला साल result form है, उसको आपने place करना है. आप देखें, हमारे पास इसका जो last union है 1, 2, 3, 4, 5 है. So 1, 2, 3, 4, 5 it means कि हमने इस पूरे दोनों circles को आपने क्या करना है, shade करना है. आप इन दोनों को क्या करें, इस तरह लाइटली शेड करें ताकि अंदर के जो एलिमेंट्स है वो क्लियर नजर आए. मैंने देखिए शेड किया है, लेकिन शेडिंग के बाद भी 1, 2, 3, 4, 5 यानी जो एलिमेंट्स है वो क्लियर नजर आ रहे हैं. आप इसको ऐसा शेड ना करें कि आपके एलिमेंट्स इसके अंदर जो हो वो बिल्कुल नजर भी ना आए. लाइक दिस के 3, 1, 2 and 4, 5 अगर आप इसको इलस्ट्रेट करें और अंदर जो एलिमेंट्स है वो क्लियर भी नजर ना आए तो इसका कोई फायदा नहीं है और इसका कोई मतलब ही नहीं निकल रहा है. इट मींस के शेडिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स ऑफ द वेन डायग्राम. आप ऐसे इसको शेड करें. कुछ स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन होती है कि हम ऐसे करें, ऐसे शेड करें, ऐसे करें, यानी हॉरिजॉन्टली करें, वर्टिकली करें, डायगोनली करें. आप इसको पूरा शेड करें इस तरह तो भी ठीक है, लेकिन लाइट भी शेड करें ताकि जो अंदर एलिमेंट्स है वो क्लियर नजर आए. एक मैंने मेन चीज ये है कि मैंने एलिमेंट्स प्लॉट किए, एलिमेंट्स के बाद मैंने शेडिंग की है. शेडिंग के बाद अभी आपका डायग्राम कंप्लीट नहीं है. आपने प्लॉटिंग भी किया है, आपने शेडिंग भी किया है, लेकिन ये वेन डायग्राम है किस चीज का, ए यूनियन बी का. तो आप इसके नीचे ए यूनियन बी इस तरह क्लियर लिख दें. अब आपका ये वेन डायग्राम कंप्लीट हो गया है. नाउ वेन डायग्राम फॉर ए इंटरसेक्शन बी, लाइक द ए यूनियन बी, ए इंटरसेक्शन बी को भी आप सॉल्व करें. ए का एलिमेंट्स सेट लिखें 3, 4, 5. अगेन इन इंटरसेक्शन वी ऑलवेज चूज द कॉमन एलिमेंट. There must be at least one element common. अगर common नहीं है, फिर तो ये दोनों sets क्या हैं? Disjoint हैं. फिर तो आपके जो circles हैं, वो overlap नहीं करेंगे, separate होंगे. 3 is common, so 3 is the net result of the A intersection B. So आपने क्या करना है? You have to place, you have to represent A intersection B by Venn diagram. Again. सेम डायग्राम यहां पे रिप्रेजेंट कर दें. यहां पे लिख देंगे यू, ये ए हो गए, ये बी, एज दिस इज द कॉमन स्पेस ऑफ ए एंड बी, सो राइट द कॉमन एलिमेंट दैट इज 3. सो लाइक द प्रीवियस, प्लेस द कॉमन एलिमेंट बिटवीन द कॉमन स्पेस. दिस इज द कॉमन स्पेस ऑफ द बोथ सेट्स. So, यहां पे मैंने कॉमन एलिमेंट लिख दिए. अब ए के सेट्स के 3 को हटा के, 3 को छोड़ के, और बी में भी 3 अवेलेबल है तो 3 को इग्नोर छोड़ के 4, 5 यहां पे आप लिख देंगे. ये ऑलरेडी हमने यहां पे डिस्कस किया है. अब प्लॉटिंग मैंने कर ली है. यहां पे जो एलिमेंट्स है, यहां पे जो एलिमेंट्स है, ये सेम होंगे. प्लॉटिंग सेम होगी, शेडेड एरिया शुड बी डिफरेंट. The most next जो टॉपिक है वो शेडिंग एरिया है. अब आपने क्या करना है, शेड करना है. आपने मैंने किस तरह बता दिया कि वेन डायग्राम में हमेशा हम रिजल्ट को शेड करते हैं. यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 रिजल्ट था तो मैंने पूरा रिजल्ट शेड किया है. यहाँ पे क्योंकि मेरे पास रिजल्ट सिर्फ 3 है तो मैं जस्ट 3 के पोर्शंस को क्या कर लूंगा, शेड कर लूंगा. इस तरह आप लाइट ये इसको शेड करें ताकि जस्ट अंदर जो एलिमेंट्स है वो आपको क्लियर नजर आए. अब मैंने प्लॉटिंग भी की है, शेडिंग भी की है. एक चीज अभी रह रही है, इसके नीचे क्या करें, इसके नीचे लिखें ए इंटरसेक्शन बी.
ये आपका वेन डायग्राम फॉर इंटरसेक्शन यानी ए इंटरसेक्शन बी कंप्लीट हो गया है। उम्मीद है कि आपको वेन डायग्राम ऑफ टू सेट्स आसानी से समझ आ चुका होगा।